सुन रहे तो नहीं बता रहे थे फोटो वाला लग रहा कत्ते फोटो डाल डाला उसके पर 20 गो स्टेटस लगाता है एक बार। क्या चला उसका सुरेंद्र करो मोबाइल हो के वीडियो पूरे भेज देते एक साल के कवर भेज दे बोल ना रोज लग उसके खींचे फोटो सी। हां हां 3 नंबर भी अच्छा क्लियर है। अब हो गया नीचे करना है खींचिए और खींचिए खींच आ खींच ना और खींच ये हल्का है ना कि सीधे लगभग चल जाता है तो भारी की वजह से झुक बांध देना पूरा नट लगा खुल गया खुला हुआ है बोला बोला वो खुले है पुराना नहीं लगा उसको लगा दीजिए अंदर में से ढीला हो गया दोनों तरफ पकड़ के टेस्ट कर दो। हां हां दोनों तरफ करने के लिए इसको पूरा करना वहीं फिट करके भेजता है ना हम नया भेजेगा तब सब पार्ट अलग अलग भेजेगा हम लोग वहाँ बगोदर में कर रखे ना पार्ट बगोदर में 10-15 दिक्कत तो वहाँ सामने नहीं हुआ हनी भी था हनी बोले नहीं रहता है चील वाला में अलाउ नहीं रहता है अगर चील ऊपर होता आज इसी पे हो पाएगा। हाँ जी ऊपर हो सकता है चील झपड़ दे तब नोच दे नोचता है ना।